चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। डिक्टेशन की गति रहेगी 100 शब्द प्रति मिनट। डिक्टेशन स्टार्ट होगी 5 सेकंड बाद। रामवृक्ष बेनीपुरी का रेखाचित्र बाल गोविंद भक्त एक ऐसे असाधारण व्यक्तित्व को हमारे सामने प्रस्तुत करता है जो भारतीय समाज में बिरले ही देखने को मिलते हैं। विराम। बाल गोविंद भक्त न तो पारंपरिक साधु थे और न ही एक सामान्य गृहस्थ। विराम। वे इन दोनों के बीच एक अद्भुत समन्वय थे, जिन्होंने सांस्कारिक कर्तव्यों का पालन करते हुए भी आध्यात्मिक ऊंचाइयों को छुआ। विराम। उनका व्यक्तित्व भारी और आंतरिक विरोधाभासों से भरा हुआ था, लेकिन इन विरोधाभासों में एक गहरा सामंजस्य था जो उन्हें विशिष्ट बनाता था। विराम। उनका शारीरिक वर्णन लेखक ने बड़े ही मार्मिक ढंग से किया है। विराम। मझोला कद, गोरा चिट्टा रंग, सफेद बालों से जगमगाता चेहरा और अत्यंत साधारण वस्त्र, एक लंगोटी और कबीरपंथी टोपी उनकी बाहरी सादगी को दर्शाते थे। विराम। सर्दियों में एक काली कमली उनके शरीर को ढक लेती थी, लेकिन उनकी आत्मा हमेशा भक्ति और प्रेम के रंग में रंगी रहती थी। विराम। वे आडंबर और दिखावे से कोसों दूर थे, और उनका जीवन सहजता और स्वाभाविकता का प्रतीक था। विराम पैरा। बाल गोविंद भक्त का गृहस्थ जीवन भी अन्य साधारण गृहस्थों से भिन्न था। विराम। उनका एक बेटा था, जिसके बारे में लेखक ने बताया है कि वह थोड़ा सुस्त और कम बुद्धि का था। विराम। लेकिन बाल गोविंद भक्त का उसके प्रति स्नेह और ममता असामान्य रूप से अधिक थी। विराम। उनका मानना था कि जो लोग शारीरिक या मानसिक रूप से कमजोर होते हैं, उन्हें समाज और परिवार से अधिक प्यार और देखभाल की आवश्यकता होती है। विराम। उनकी पत्नी की मृत्यु हो चुकी थी, लेकिन उन्होंने अपने जीवन को अकेला नहीं होने दिया। विराम। उनकी पतोह उनके साथ रहती थी और उनकी सेवा करती थी। विराम। बाल गोविंद भक्त का अपनी पतोह के साथ संबंध भी पारंपरिक सास बहू के संबंधों से अलग था। विराम। वे उसे अपनी बेटी की तरह मानते थे और उसके सुख दुख का पूरा ध्यान रखते थे। विराम। बाल गोविंद भक्त की आध्यात्मिक निष्ठा कबीर के प्रति थी। विराम। वे कबीर को अपना साहब मानते थे और उनके बताए हुए मार्ग पर चलते थे। विराम। कबीर के गीत उनके जीवन का सार थे। विराम। वे उन्हें हर समय गाते रहते थे, चाहे वह खेत में काम कर रहे हों, घर पर बैठे हों या फिर कहीं यात्रा कर रहे हों। विराम। उनके कंठ से निकलने वाले कबीर के पद न केवल मधुर होते थे, बल्कि उनमें एक गहरा आध्यात्मिक संदेश भी छिपा होता था जो सुनने वालों के हृदय को छू लेता था। विराम। उनका संगीत केवल मनोरंजन का साधन नहीं था, बल्कि उनकी आत्मा की अभिव्यक्ति थी, जो उन्हें ईश्वर के साथ जोड़ती थी। विराम पैरा। उनके दैनिक जीवन में सादगी और नियमबद्धता का पालन दिखाता था। विराम। वे कभी झूठ नहीं बोलते थे और हमेशा खरा व्यवहार रखते थे। विराम। किसी से भी सीधी और स्पष्ट बात करने में उन्हें कोई संकोच नहीं होता था, लेकिन उनकी वाणी में कभी कटुता नहीं होती थी। विराम। वे बिना किसी कारण किसी से झगड़ा नहीं करते थे और न ही किसी की वस्तु को बिना पूछे इस्तेमाल करते थे। विराम। उनकी यह नैतिकता इतनी उच्च थी कि वे दूसरों के खेतों में शौच के लिए भी नहीं जाते थे, क्योंकि
वे हर वस्तु को साहब की मानते थे और उनकी अनुमति के बिना उसे इस्तेमाल करना उचित नहीं समझते थे। विराम। बाल गोविंद भक्त का अपने खेत में होने वाली पहली फसल को कबीर के मठ पर ले जाकर भेंट करना उनकी गहरी आस्था और त्याग की भावना का प्रतीक था। विराम। उनके लिए यह केवल एक रस्म नहीं थी, बल्कि उनके जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा था, जो उन्हें अपने आध्यात्मिक गुरु के साथ जोड़ता था। विराम। मठ से जो कुछ भी उन्हें प्रसाद के रूप में मिलता था, उसी से वे अपना और अपने परिवार का गुजारा करते थे। विराम। यह उनकी संतोषी प्रवृत्ति और भौतिक वस्तुओं के प्रति अनासक्ति को दर्शाता है। विराम। बाल गोविंद भक्त की संगीत साधना उनके जीवन का एक अभिन्न अंग थी। विराम। लेखक ने विभिन्न ऋतुओं और परिस्थितियों में उनके गायन का सुंदर चित्रण किया है। विराम। आषाढ़ की बारिश में खेतों में काम करते हुए उनका गाना, भादों की अंधेरी रातों में खजड़ी बन जाकर भक्ति के गीत गाना, और कार्तिक की सुबह गंगा स्नान के लिए जाते समय उनके मधुर स्वर पूरे वातावरण को भक्ति में बना देते थे। विराम। गर्मी के दिनों में उनके आंगन में सजने वाली संगीत की महफिलें तो अद्भुत थी। विराम। जहाँ वे और उनके साथी मिलकर कबीर के पदों को गाते और नाचते थे, और भक्ति का एक ऐसा माहौल बन जाता था जिसमें सभी सांसारिक बंधनों से मुक्त होकर आनंदित होते थे। विराम। पैरा। बाल गोविंद भक्त के जीवन में सबसे महत्वपूर्ण और हृदयस्पर्शी घटना उनके इकलौते बेटे की मृत्यु थी। विराम। एक सामान्य पिता अपने पुत्र की मृत्यु पर शोक और दुख से टूट जाता है, लेकिन बाल गोविंद भक्त ने इस अवसर पर भी अपनी आध्यात्मिक गहराई और कबीर के दर्शन के प्रति अपनी अटूट निष्ठा का परिचय दिया। विराम। उन्होंने अपने बेटे के शव को आंगन में लिटाया और उसके चारों ओर बैठकर भक्ति के गीत गाते रहे। विराम। उनका मानना था कि मृत्यु आत्मा का परमात्मा से मिलन है, और इस मिलन से शोक नहीं, बल्कि आनंद का अनुभव करना चाहिए। विराम। उन्होंने अपनी पतोह को भी रोने से मना किया और उसे आत्मा के परमात्मा से मिलने की महत्ता बताई। विराम। बेटे के अंतिम संस्कार के बाद बाल गोविंद भक्त ने एक ऐसा निर्णय लिया जो उनकी प्रगतिशील सोच और सामाजिक रूढ़ियों के प्रति उनके विद्रोह को दर्शाता था। विराम। उन्होंने अपनी पतोह को पुनर्विवाह करने के लिए प्रेरित किया और उसके भाई को बुलाकर उसकी दूसरी शादी कराने का आदेश दिया। विराम। उस समय विधवा पुनर्विवाह को समाज में अच्छी दृष्टि से नहीं देखा जाता था, लेकिन बाल गोविंद भक्त ने सामाजिक बंधनों की परवाह किए बिना अपनी पतोह के भविष्य के बारे में सोचा। विराम। उनकी पतोह उनके बुढ़ापे का सहारा बनना चाहती थी, लेकिन बाल गोविंद भक्त ने उसे अपने जीवन के बारे में निर्णय लेने की स्वतंत्रता दी। विराम। बाल गोविंद भक्त की मृत्यु भी उनके जीवन के अनुरूप ही शांत और अप्रत्याशित थी। विराम। वे हर साल गंगा स्नान के लिए जाते थे और अपनी वृद्धावस्था और कमजोर शरीर की परवाह किए बिना पैदल ही यात्रा करते थे। विराम। इस बार जब वे गंगा से लौटे तो उनकी तबीयत खराब थी, लेकिन उन्होंने अपने दैनिक नियमों का पालन करना नहीं छोड़ा। विराम। वे सुबह उठकर स्नान करते, गीत गाते और पूजा करते रहे।
विराम। एक सुबह जब उनका गीत सुनाई नहीं दिया, तो लोगों ने जाकर देखा कि बाल गोविंद भक्त अब इस संसार में नहीं रहे। विराम समाप्त।